अमन जी, आज हम आपके लिए एक प्यारा सा शायरी लेकर आए हैं। अगर शायरी का अगली लाइन आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अमन जी, कैसी लत लगी तेरे दीदार की, कैसे लत लगी तेरे दीदार की, बात करो तो दिल नहीं भरता, बात करो तो दिल नहीं भरता। अमन जी, ना करो तो दिल नहीं लगता, ना करो तो दिल नहीं लगता। अमन जी, अमन जी, अगर शायरी का एक भी लाइन आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद अमन जी।